एयरप्लेन के दरवाजे खोलने और बंद करने में एयर होस्टेस के पसीने छूट जाते हैं। तो भाई ये एरोप्लेन कंपनीज ऑटोमेटिक डोर्स क्यों नहीं लगा देती? इसमें बटन दबाते ही डोर अपने आप खुल जाएंगे। इससे इन्हें ज्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी और काम बहुत जल्दी हो जाएगा। अगर उन्होंने ऑटोमेटिक डोर्स लगा दिए तो एयर होस्टेस के लिए चीजें काफी आसान हो जाएंगी, पर पैसेंजर्स के लिए जानलेवा, क्योंकि इमरजेंसी के समय कभी प्लेन में कुछ खराबी आ गई तो ये ऑटोमेटिक डोर्स कभी भी बंद पड़ सकते हैं, और ऐसा कुछ हुआ तो दरवाजा खुलेगा ही नहीं, जिसकी वजह से काफी लोगों की जान भी जा सकती है। इसीलिए पैसेंजर्स की सेफ्टी के लिए प्लेन के डोर्स को मैन्युअली खोला और बंद किया जाता है।